वाहगुरु जी का खालसा वागुरु जी की फतेह देख रहे हो दखला दिन महत्वपूर्ण खबर की गलबात करा शुरू कर दबर खबर खबर की जे आप गल करिए एन आई ए वालों के दर्ज जांच वि

मंगवानो इक दशती हमले पीछे छबी भगतिया जी गोली मार के बे रेमिनाते आके ती गई थी हथकन ने गया के हाथ बाद बदोदी एसन केंद्रीय बनो कहंदे गए मतले हुक्म मंगू ईसे हमले छोड़ दिया जम्मू बीच कैसे राज्य किता है एन आई ए दिन टीम बुधवार तो ही आतंकवादी हमले वाली था ये मौजूद थे आतंकवाद दावादवाज कानून जांच तेज कर देती है आतंकवाद विरोधी एजेंसी आई जी डी जी, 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 जी।

ਆ ਕਾਮ ਬਨੂੰ ਮੈਂ ਆਸ਼ਾ ਤੇ ਬੁੱਝ ਦੇ ਦੀ ਨੂਰ ਦੇ ਜਾਂਦੀ ਐ ਇਹ ਕਦ ਨਾ ਜੇ ਮੋਕੇ ਵਾਪਰੇ ਜਦੋਂ ਕਾ ਜਮੀਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਗੂ ਆਈ ਸੀ ਸੈ ਸਬੱਤ ਤੇ ਦਰ ਕੋਉਂਦੋ ਮਿਲ ਬਾਦਾ ਹੋ ਰਿਆ ਸੀ ਲੋਕ ਦੰਤ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਏ ਐਸੀ ਰਤ ਨੌਜਵਾਨਾ ਇਹ ਨਵੇਂ ਮੋਕੇ ਪਹਿਲਾ ओ हो रहे सब उन्होंने कहा कि देश अच कश्मीर के दुश्मन दे चंद नहीं आया वो चाहते हैं तबाह हो जाए उन्हें क्या कि आत बाद विदुद्ध जंग देश की एकता एक, एक शादी के ये एक शादी

भगती किसी भी राज्य बच्चे रहता है तो कोई भी भाषा बोलता है हर किसी परिवार प्रति दूंगी हम दादी है तो मन में गहरी पीड़ा है 22 अप्रैल को पहलगाम में हुई आतंकी वारदात ने देश के हर नागरिक को दुख पहुंचाया है पीड़ित परिवारों के प्रति हर भारतीय के मन में गहरी संवेदना है भले वो किसी भी राज्य का हो वो कोई भी भाषा बोलता हो लेकिन वो उन लोगों के दर्द को महसूस कर रहा है जिन्होंने इस हमले में अपने परिजनों को खोया है मुझे एहसास है हर भारतीय का खून आतंकी हमले की तस्वीरों को देखकर खोल रहा है पहलगाम में हुआ यह हमला आतंक के सरपरस्तों की हताशा को दिखाता है उनकी कायरता को दिखाता है ऐसे समय में जब कश्मीर में शांति लौट रही थी स्कूल कॉलेजों में एक वाइब्रेंसी थी निर्माण कार्यों में अभूतपूर्व गति आई थी लोकतंत्र मजबूत हो रहा था पर्यटकों की संख्या में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हो रही थी लोगों की कमाई बढ़ रही थी युवाओं के लिए नए अवसर तैयार हो रहे थे देश के दुश्मनों को जम्मू कश्मीर के दुश्मनों को ये रास्ता नहीं आया आतंकी और आतंक के आका चाहते हैं कश्मीर फिर से तबाह हो जाए और इसलिए इतनी बड़ी साजिश को अंजाम दिया आतंकवाद के खिलाफ इस युद्ध में देश की एकता 140 करोड़ भारतीयों की एकजुटता हमारी सबसे बड़ी ताकत है यही एकता आतंकवाद के खिलाफ हमारी निर्णायक लड़ाई का आधार है हमें देश के सामने आई इस चुनौती का सामना करने के लिए अपने संकल्पों को मजबूत करना है हमें एक राष्ट्र के रूप में दृढ़ इच्छा शक्ति का प्रदर्शन करना है आज दुनिया देख रही है इस आतंकी हमले के बाद पूरा देश एक स्वर में बोल रहा है साथियों भारत के हम लोगों में जो आक्रोश है वो आक्रोश पूरी दुनिया में है इस आतंकी हमले के बाद लगातार दुनिया भर से संवेदनाएं आ रही हैं। मुझे भी ग्लोबल लीडर्स ने फोन किए हैं पत्र लिखे हैं संदेश भेजे हैं इस जघन्य तरीके से किए गए आतंकी हमले की सबने कठोर निंदा की